जंगल पानी की कमी से सूखने लगता है। जानवर प्यास से तड़पने लगते हैं। एक तोता सभी को बचाने की ठानता है। तभी उसकी नजर एक ट्रक पर पड़ती है। ट्रक से उसे एक फावड़ा मिल जाता है। बिना समय गंवाए तोता नाली खोदने लगता है। खुदाई करते करते वह एक पहाड़ तक पहुंचता है, जहां वह एक गड्ढा बनाता है और वहां से पानी फूट पड़ता है। अब नाली के जरिए पानी जंगल तक पहुंचता है। जानवर पानी पीकर राहत पाते हैं। जंगल फिर से हरा भरा हो जाता है। लेकिन तोता चुपचाप आंसू बहाने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।